जय श्री राम जी। तो भाई चेक करें, अपने पास है आईफोन 11 प्रो मैक्स। बैक ग्लास चेंज होने के लिए कस्टमर बड़ी दूर से आए थे, कह रहे थे भैया मेरे को बिल्कुल साफ़ सफाई से और ओरिजिनल फिटिंग के साथ काम करके देना। आते ही अपने भाई को चेक कराया ओजी बैक ग्लास, जो कि फिटिंग जिसकी अच्छी आए और साफ़ सुथरा फ़ोन लगे कि बैक ग्लास चेंज कराओ ये पता ही ना चले। तो आते संदीप भाई ने ग्लास उतारना शुरू कर दिया है। आपके पास कोई भी फ़ोन है आईफोन 11 से लेके 16 प्रो मैक्स तक, जिनका फ्रंट ग्लास चेंज कराना है, बैक ग्लास चेंज कराना है, किसी की फेस आईडी में प्रॉब्लम है या कैमरा में प्रॉब्लम है, तो हर तरह की रिपेयरिंग हो जाएगी बालाजी कम्युनिकेशन पे। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को फॉलो करके रख लीजिए ताकि आपके बहुत सारे पैसे बच सके रिपेयरिंग के मामले में। ये चेक कर सकते हो संदीप भाई कितने ध्यान से बैक ग्लास उतार रहे हैं और आपकी इसके अंदर वायरलेस चार्जिंग भी बंद नहीं होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो, लाइक कमेंट करके जाना आपको काम कैसा लगा हमारा, और चैनल को फॉलो करके रख लीजिए ताकि आपको नई नई इन्फॉर्मेशन मिल सके। ये चेक करो, ग्लास पैक होने के बाद की फिटिंग चेक करो आप, बिल्कुल सा भी गैप नज़र नहीं आएगा। जय श्री राम मेरे भाइयों।